ଆସୁଛି ସୁପର ନାଳା କଲରଫୁଲ ପୁରା ଲାଗୁଛି। ହେଲା ମଟନ। हाय हेलो नमस्ते भले था तो समस्ते जय जगन्नाथ फ्रेंड्स। आज आम चलू भोजी करने तो कौटी भोजी करूँ क्या सहित भोजी कर जिन जानापी वीडियो को आग को देखु। कूतरू मुद्रू कूतरू मुद्रू आई तो फ्रेंड्स बर्तमान आम चलू भोजी करने नुआ कार आसवा खुशी रे आज टे मटन भोजी होची आज सब ऑफिस पिला माने आमर भोजी करूँ ये भोजीर स्पॉन्सर हेले अमित कुमार महंतो। आम जाऊँ भालुघर बर्तमान पहुँचा पहुँचे डिम्ब डिम्बरू आम विश्व को लेकिन जीवु विश्व भल रोसे करे ताकू जहाँ जहाँ दायित्व दिखाई से सब जिन से रेडी कर घर पाखे अच्छे उठेबू। हाँ मुंड टीण करदे तो देख ना सीन ना आउ स्पीड आस तो कुटी दी था लाजे पड़ू लुकटा नहीं कि तार भूल अच्छी पचर एमती जिनस रखुचे काटा छटा कर आम रोषे आसीगले विश्व ये अमित बर्तमान उड़ान के लिए तैयार। गिरी दुकान बालघर जा पूर्व दुकान पड़ो चौपती से 16 चौपती दे दो ये पैकेट रे केतरा 20 टा कथा बरा पैकेट रे केतरा दे हैं आ एते ना 20 टा दे दो खोली पानी कोल्ड जान कथा नहीं कि जापर भालुघर जब भालुघर जाऊँ ये नहीं जाए सब जिन पाई आवेलेबल। अगर एटा ए जो तार पाइप पाखटा भांगी जाई छी गैस गैस टा रेगुलेटर टा मु देखु देखु न कतो एटा भंगाटा अछि एटा पाइप टा लागुनी। बर्तमान आम आसिक पहुँची गलु भालुघर रे भालुघर रे गोटे बढ़िया घरटे अच्छी भोजी फोजी करने जब वर्षा हुए से घर भितर जाकि रही पारे। तो आज आमर सब जिन से घर भितर होते विश्व बसची विषय तार प्याज प्याज काटार पूरा आम गोटे खासी तार देह त्याग करछि आम देह त्याग करछि नहीं आम ता माने असुर राक्षस ଏଟା ତ ହେଇଯିବ ହାଲକା ଶୁଣିବି ମୁଁ ଏତେ ଇଏ ନା ଶୁଣିଥିଲି ତୋକାନ ଦେଇ ପଡୁଛି ଆଜି ସକାଳେ ଦେଖିଛନ୍ତି अरे वाह मोहिनी जीव बोले पड़े आज नहे काली हम
ଅଦା ରସୁଣଟା ପରେ ଦେବା। ଏଇ ରସୁଣଟା ଜଲ୍ଦି କର ରେ। बाबू तो बहुत कथा जानी विष बाबू बहुत कथा जानी विषय कौन सत सब बाहर कौन किसी टेंशन नहीं से मुह कुंदे रही भी रही जी लंका गुंड जोड़ुची ना जोड़नी काश्मीर चिली एते जिनस पड़ो राग हबनी तो रेड रेड देखा सब काश्मीर चिली टा खाली कलर पाई बोधे नहीं कि साहू बाबू रुसैया नहीं जल्दी हो नहीं से गुटा हाथ रे कर तो मसाला डाउटे बढ़िया से कस ना नहीं एटा मटन टा पूरा घंटाटे रहबो सेठी मसलाटा होनी खाली मटन सेटा हिमांशु कोटा कह हिमांशु जानि छ ये डाल चटा आसु जी यार उच्च कोड बना किन धुइबा वाला मु जानि ओहो किन धुइबा ठंडा पानी दुगा केलुगा नहीं मो माने एटा को सफाई सफा हाई केटा हिची अरे मसला तो लाइन अप कर हम तो के खराब हो देसी मसला आइजबो कुछ आउ मसला बाहर करो नहीं नहीं बात नहीं छाड़ तो किसी आउ ये कांड मोन आगे मोटन डाल दो तो दियो पानी दियो अगर ये डालो ये घंटे दियो सुखा हो बहुत पानी अछि ए बोतल पानी हम पटिए दियो जाओ देखिए रो मटन मसला सेटा मसलाटा को खाली पांचा कर दिछन के गुटे पीस को तरकारी छाड़ दिछो से पीस ए कोटा पीस मु खाइ एडा हां बस ओ दीदी जी का खाइ किना गरम रे नहीं अलाउ एटी अलाउ आउट ऑफ सीजन एटी नॉट अलाउ एटी नॉट अलाउ बोली माने गवंती कोटा सुपर नाला आउट डेंजर गरम आश पानी पूरा फुल कर दो मिस्टर हला तो कलरफुल पूरा लागु
टेस्टी ହେଇଗଲାଣି ସମସ୍ତେ ଖାଇକି ଯାଇସାରିଲେଣି କିନ୍ତୁ ଆମେ ଟିକେ ଲେଟ୍ ହେଇଗଲୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଖାଉଛୁ ଅଲଗା ପ୍ରକାର ଟେଷ୍ଟ ହେଲା ମଟନ୍ ମୋ ଦାଢ଼ି ପାଢ଼ି ସବୁଆଡ଼େ ମଟନ୍ ହେଇଗଲାଣି ତାହେଲେ ଧୋଇ ଧୁଆ ହେଇକି ଯିବା ବିଶ୍ୱ ରୋଷେଇଟା କରୁଛି କିନ୍ତୁ ମସ୍ତ କରୁଛି ବଢ଼ିଆ ହେଇଛି ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍ वीडियो को ये रखुच्छी जदि वीडियो भल लगी जाए ताल लाइक शेयर और सब्सक्राइब करने जमा ही भिडियो और हाँ आपण मैंने वीडियो तो देखुं कि मो चैनल को सब्सक्राइब करना जदि आप ए पर्यटन वीडियो देखुं निहाती मो चैनल को सब्सक्राइब कर दिखाँ तो रोज टाटा बाय बाय।